Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. I hope everyone's doing well in their lives. Today we are going to start a new lesson, Glory and Hope, as it's titled here. And I hope everyone's watched the video of this speech that I had sent you over WhatsApp. So if you have watched that video, by now you would have seen that it's a speech delivered by Nelson Mandela on his inauguration as the first black president of South Africa. And about South Africa, it's a country that you know through cricket. South Africa has a good cricket team, and it always loses to Pakistan or some other team. When it reaches the semi-finals, it doesn't go beyond the semi-finals of a World Cup. So it's a team we know through that way. So today you need to know something about its history as well. So South Africa is composed of a number of different people, a number of different languages, and a number of different cultures. So originally the population of Africa, the whole of Africa, has been the black people. But migrations took place, invasions took place, and it was captured by the Dutch as well as by the English. So parts of it speak Dutch, parts of it speak English, parts of it speak Zulu, parts of it speak Afrikaans. So it's a multiplicity of languages and cultures. So there is a real pluralism in this country. But this pluralism was not accepted for a long time. Now, why was that? There was racism in Africa. There was segregation, as it was in other parts where the blacks were mixed with the whites in other parts of the world, like in America. So in 1948, although the racial segregation was abolished, but in its place they brought in a very evil system of apartheid. Apartheid is a system where one section of the population is not given its due rights legally. Like in America, slavery had been abolished by Abraham Lincoln, but it persisted in the society. But what happened in South Africa was that the black population was disenfranchised. They were not treated equally by the law, not by the people, by the law. So it was a more entrenched kind of injustice to the black people. So Nelson Mandela was a man who rose up against this. I had sent you a short clip of his biography where he struggled and he was incarcerated. He was put in jail for a long, long time. He was put in jail for almost 27 years because of his struggle against this injustice. But then South Africa was banned internationally. Its cricket team was banned. It was banned from international organizations because of its racist policies. And eventually the South African white government buckled under this international pressure and released Mandela. The first free and fair elections were held that were open to all in the country. And thus South Africa became a free democratic country where everyone was treated equally. Now, on assuming charge as the first black president who had been jailed for 27 years, naturally there is an element of revenge in any person that now I'll correct this course. Jab bhi aap kisi mulk mein ek ऐसे कम्युनिटी को जिसको पहले पावर नहीं थी और जिसके साथ बहुत सारे मजालिम हुए थे, जब वो पावर में आती है, जब उसको ताकत मिलती है, तो
पहला काम वो ये करती है कि अपने बदले बराबर करती है। जिस कम्युनिटी ने उसके साथ जुल्म किए हैं, जिन्होंने उनको तकलीफ दी है, उनसे अपने बदले चुकाती है। बट समथिंग डिफरेंट हैपेंड इन साउथ अफ्रीका, जो कि मोस्टली नेल्सन मंडेला की मरहून मेहनत है, उनके विजन की मरहून मेहनत है कि उन्होंने किस तरह से उस सिचुएशन को हैंडल किया और किस तरह से बजाय बदले लेने के, बजाय अपने मुल्क को दोबारा आग और खून में झोंकने के, उन्होंने अपने मुल्क को एक नया विजन दिया, भाईचारे का विजन। और इससे हमें हुजूर सल्लम की जो फतह मक्का के दिन जो उनका विजन था, जो जिस तरह का सलूक उन्होंने गैर मुस्लिमों के साथ किया, कुफार के साथ किया, उसकी याद आती है। लेट्स बिगिन हाउ नेल्सन मंडेला स्टार्ट्स दिस स्पीच। सो ही स्टार्ट्स बाय एड्रेसिंग द इम्पोर्टेंट, जब भी आप स्पीच शुरू करते हैं तो उस गैदरिंग में, उस महफिल में जो इम्पोर्टेंट लोग होते हैं, आप उनको मुखातिब करते हैं। सो योर मैजेस्टीज, योर मैजेस्टीज ज़ाहिर है मोस्टली प्रेजिडेंट्स जो दूसरे ममालिक के सुदूर होते हैं उनके लिए यूज़ होता है। योर रॉयल हाइनेसेस, रॉयल फैमिली से, अगर फॉर एग्जांपल इंग्लैंड की रॉयल फैमिली के लोग शायद यहाँ पे मौजूद हैं इस तकरीब में, रॉयल हाइनेसेस, डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट्स। डिस्टिंग्विश्ड मीन्स जो अपनी पहचान रखते हैं, जो बाकियों से अलग हैं अपने काम की वजह से, अपने अहदे की वजह से। कॉमरेड्स, कॉमरेड्स अमूमन जब आप कोई स्ट्रगल करते हैं तो उस स्ट्रगल में जो आपके साथी होते हैं उनको आप कॉमरेड्स कहते हैं। फ्रेंड्स, इन तमाम लोगों को मुखातिब कर रहे हैं। टुडे ऑल ऑफ अस डू, आज अपनी मौजूदगी से यहाँ पर, बाय आवर प्रेजेंस हियर एंड बाय आवर सेलिब्रेशंस, आप और हम यहाँ पर मौजूद होके और मुल्क के दूसरे हिस्सों में सेलिब्रेशंस करके, एंड द वर्ल्ड और दुनिया के बहुत सारे हिस्सों में आज के दिन को सेलिब्रेट किया जा रहा है, और हम सारे जो ये सेलिब्रेशन कर रहे हैं यहाँ पे मौजूद भी हैं और जो दुनिया के दूसरे हिस्सों में भी हैं, हम क्या कर रहे हैं? वी कॉन्फर, हम दे रहे हैं, हम अता कर रहे हैं। क्या चीज़? ग्लोरी, ग्लोरी शान को कहते हैं, शौक, शान और शौकत। एंड होप, उम्मीद को कहते हैं। टू न्यू बॉर्न लिबर्टी, तो हम इज्जत दे रहे हैं, हम तकरीम कर रहे हैं, हम उम्मीद पैदा कर रहे हैं। किस चीज़ में? एक नई लिबर्टी, एक नई आज़ादी जो यहाँ पे इस मुल्क में पैदा हुई है, हम इसको इज्जत बख्श रहे हैं, हम उसको मजबूत कर रहे हैं और हम उसको बढ़ा रहे हैं। आउट ऑफ द एक्सपीरियंस ऑफ एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी ह्यूमन डिज़ास्टर दैट लास्टेड टू लॉन्ग, अब ये किस डिज़ास्टर की बात हो रही है? 1994 में पहली दफ़ा एक ब्लैक मैन, नेल्सन मंडेला, साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट मुंतखब हुए इलेक्शंस के थ्रू। इससे पहले भी इलेक्शंस हुए थे, लेकिन वो से उसमें सिर्फ वाइट्स को वोट देने का इख्तियार था, सिर्फ वाइट्स को, जो एक कम्युनिटी थी साउथ अफ्रीका की, सिर्फ वही पावर में आ सकती थी, दूसरों को गुलाम बना के रखा हुआ था। सो उसके नतीजे में उस मुल्क में कत्लो गारत हुई, ब्लैक्स ने स्ट्रगल किया, यानी अमन नहीं रहा उस मुल्क में। तो नेल्सन मंडेला यहाँ पे कह रहे हैं कि आउट ऑफ द एक्सपीरियंस ऑफ एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी ह्यूमन डिज़ास्टर, एक्स्ट्राऑर्डिनरी गैर मामूली, ह्यूमन डिज़ास्टर इंसानी माशरे की तबाही, तो एक बहुत ही तबाह कुन वक्त के बाद, दैट लास्टेड टू लॉन्ग, जिसको ख़त्म होने में बहुत टाइम लगा। मस्ट बी बॉर्न अ सोसाइटी ऑफ विच ऑल ह्यूमैनिटी विल बी प्राउड, तो जितने कुर्बानियां हमने दी हैं इस स्ट्रगल में, तो इसके नतीजे में जो ह्यूमन सोसाइटी वजूद में आएगी, तो हमें उम्मीद करनी चाहिए, हमें कोशिश करनी चाहिए कि एक ऐसी सोसाइटी हो जिस पे पूरी इंसानियत फ़ख्र कर सके, यानी इसमें ऐसा अमन हो, इसमें लोग एक दूसरे के लिए इतना प्यार रखें, ऐसी भाईचारगी हो कि पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल बने, जैसे कि हमारे कायद ने भी अपने फर्स्ट स्पीच टू द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बात की थी कि ये असेंबली दुनिया के लिए एक मिसाल हो।
तो नेल्सन मंडेला भी अपने कौम को कह रहे हैं कि जिस तरह की तकालीफ हम सब ने उठाई हैं उसके बाद जिस तरह का मुआशरा वजूद में आना चाहिए, उस मुआशरे को ऐसा होना चाहिए कि पूरी दुनिया उसको राष्ट्र की निगाह से देखे। Our daily deeds as ordinary South Africans must produce an actual South African reality that will reinforce humanity's belief in justice, strengthen its confidence in nobility of human soul, and sustain all our hopes for a glorious life for all. Our daily deeds as ordinary South Africans. अब ये कैसे बनेगा ये मोशन? ये हमारे daily deeds से बनेगा. Deeds, amal या काम. हम जो छोटे छोटे काम रोज़ाना के बुनियाद पे करते हैं, आर डेली डीड्स एज ऑर्डिनरी साउथ अफ्रीकन्स, ये ऐसा मुआशरा कानून के ज़रिए से या एक आईन बनाने से या जो पावरफुल तबका है जो हुकूमत में है उसके काम से नहीं होगा, बल्कि ऑर्डिनरी साउथ अफ्रीकन्स के कामों से, उनके तर्ज अमल से होगा. Must produce an actual South African reality. तो हम अपने छोटे छोटे कामों से इसको reinforce करेगी. और humanity के humanity का जो belief है अपने ऊपर उसको ये reinforce करेगी. रीइंफोर्स का मतलब होता है किसी चीज़ को ज़्यादा मजबूत करना. तो इससे क्या होगा, ह्यूमैनिटी का जो बिलीफ है, इंसानियत का जो यकीन है इंसाफ पे, वो मजबूत होगी, उसके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा, एंड इन द नोबिलिटी ऑफ द ह्यूमन सोल. और ये चीज़ इस चीज़ पे सब के ईमान बैठ जाएगा कि इंसान के अंदर एक सोल है, एक रूह है जो कि बहुत अजीम है, जो कि मादी जिस्म के जो कमज़ोरियां हैं उनसे बढ़कर हैं. एंड सस्टेन ऑल आर होप्स, सस्टेन कहते हैं बरकरार रखने को, ऑल आर होप्स हमारी उम्मीदों को बरकरार रखेंगी, फॉर अ ग्लोरियस लाइफ फॉर ऑल, इस दुनिया में, इस ज़िंदगी में तमाम लोगों के लिए एक अच्छी ज़िंदगी मुमकिन है और उसके लिए काम करके इसको हासिल किया जा सकता है. तो ये सब कैसे मुमकिन होगा, हमारी यानी साउथ अफ्रीकन्स के ज़ाती ज़िंदगी के छोटे छोटे कामों से ये मुमकिन हो पाएगा. यानी हम अपने अगर डेली लाइफ्स में एक दूसरे को अच्छा समझेंगे, एक दूसरे के साथ अच्छा सलूक करेंगे और रेसिज्म को ख़त्म करेंगे और बेहतरी के लिए, तरक्की के लिए काम करेंगे, तो ये मुमकिन हो पाएगा. हमें न सिर्फ All this we bought to ourselves. वो कहते हैं जब आपका हक हो कोई चीज़, जैसे आपने किसी को कर्ज दिया हो तो you owe him. Sorry, he owes you. उसने आपको वो कर्ज वापस लौटाना है. So all this we owe both to ourselves and to the peoples of the world who are so well represented here. ये ना सिर्फ हमारा अपने पे हक है या हमारा अपने ऊपर फ़र्ज है, बल्कि पूरी दुनिया हमसे यही एक्सपेक्ट करती है. और पूरी दुनिया के लोग जो इस गैदरिंग में बहुत वेल रिप्रेजेंटेड हैं, यानी इस गैदरिंग में जिसमें वो स्पीच दे रहे थे, अगर आप वो स्पीच याद करें इस वन, तो इसमें आप देखेंगे कि बहुत सारे लोग जमा हैं. तो इसमें पूरी दुनिया से लोग जमा हैं. यहाँ पे गेस्ट पे फोकस नहीं किया गया, लेकिन पूरी दुनिया के लोग, उनके रिप्रेजेंटेटिव्स यहाँ पे जमा थे और वो साउथ अफ्रीका को एक नई शुरुआत करने पर मुबारकबाद देने और इसको उसकी इस खुशी में शामिल होने के लिए आए थे. तो नेल्सन मंडेला का ये कहना है कि इस तरह का मुल्क तामीर करना जो पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल होना, सिर्फ हमारा अपने ऊपर हक है, हमारा अपने ऊपर फ़र्ज है, अपने लिए हम ये करेंगे, बल्कि पूरी दुनिया भी हमसे यही तवक्कुआत रखती है और पूरी दुनिया के लोग इसलिए आज इस गैदरिंग में हमारे साथ मौजूद हैं.
To my compatriots, I have no hesitation in saying that each one of us is as intimately attached to the soil. Compatriots, हम वतनों के लिए लफ्ज़ यूज़ होता है. आई हैव नो हेजिटेशन, मुझे बिल्कुल भी झिझक नहीं होती इन सेइंग दैट, ये कहते हुए दैट ईच वन ऑफ अस इज एज इंटीमेटली अटैच्ड टू द सॉइल. ये साउथ अफ्रीका में रहने वाला हर बंदा, गोरा हो या काला हो, कोई भी ज़बान बोलता हो, किसी भी नस्ल से ताल्लुक़ रखता हो, इज एज इंटीमेटली अटैच्ड टू द सॉइल. हम में से हर एक इस ज़मीन के साथ इतने करीब से जुड़ा हुआ है, इंटीमेटली बहुत करीब से, अटैच्ड टू द सॉइल ऑफ दिस ब्यूटीफुल कंट्री एज द फेमस जैकरेंडा ट्रीज. साउथ अफ्रीका में एक दरख्त है जिसका नाम जैकरेंडा है, उसकी तस्वीर अगर हम देख सकें. ओके, ये दरख्त है साउथ अफ्रीका में जिसको जैकरेंडा का नाम दिया गया है. तो हम में से हर एक इस मुल्क की मिट्टी के साथ ऐसे ही जुड़ा हुआ है जिस तरह जैकरेंडा के दरख्त साउथ अफ्रीका की मिट्टी के साथ जुड़े हुए हैं. तो अगेन हम देखते हैं कि स्पीचेस में अमूमन जो अच्छे स्पीच देने वाले होते हैं वो फिगर्स ऑफ स्पीच यूज़ करते हैं, वो कोई सिमिलीज और मेटाफर्स यूज़ करते हैं जिससे उनके जो मैसेज होता है वो लोगों के जहन में उसकी तस्वीर बिल्कुल खुलकर सामने आ जाती है. To my compatriots, I have no hesitation in saying that each one of us is as intimately attached to the soil of this beautiful country as are the famous jacaranda trees of Pretoria. अब ये Pretoria एक जगह है साउथ अफ्रीका में, सूबा शायद हो, and the mimosa trees of Bushveld. तो दरख्तों की मिसाल दी है कि जिस तरह से इस सरजमीन के दरख्त इस सरजमीन की मिट्टी के साथ जुड़े हुए हैं, इसी तरह साउथ अफ्रीका का हर बंदा अपनी ज़मीन के साथ अपनी मिट्टी के साथ जुड़ा हुआ है. अब जैकरेंडा ट्री आपने देख लिया, मिमोसा को भी देख लेते हैं. दिस इज़ द फेमस मिमोसा ट्री, जैकरेंडा आपने देख लिया. नाउ दिस इज़ द फेमस मिमोसा ट्री जो साउथ अफ्रीका का एक फ्लोरा है. हर मुल्क की एक अलग फ्लोरा और फौना होती हैं. सो साउथ अफ्रीका के ये मखसूस दरख्त हैं जिनकी मिसाल नेल्सन मंडेला ने दी है कि हम में से हर एक ज़मीन के साथ इन दरख्तों की तरह जुड़ा हुआ है. ईच टाइम वन ऑफ अस टचेज़ द सॉइल ऑफ दिस लैंड, जब भी हम में से कोई एक इस सरजमीन की मिट्टी को छूता है, वी फील अ सेंस ऑफ पर्सनल रिन्यूअल. जब भी हम इस सरजमीन की मिट्टी को हाथ लगाते हैं तो हमारे अंदर एक नई ज़िंदगी, एक नई ताजगी जन्म लेती है. द नेशनल मूड चेंजेस एज द सीजन्स चेंज, हम में से हर एक का मूड इस मुल्क के मौसम के साथ बदलता है. जो जो सीजन्स आगे चलते जाते हैं हमारे मूड्स भी उसी के मुताबिक बदलते हैं. वी आर मूव्ड बाय अ सेंस ऑफ जॉय एंड एक्सिलरेशन व्हेन द ग्रास टर्न्स ग्रीन एंड द फ्लावर्स ब्लूम. जब भी हम देखते हैं कि इस मुल्क की सरजमीन पे घास उगी है तो वी आर एक्सिलरेटेड, हमारे अंदर एक नया जोश, एक नया जज्बा पैदा होता है, हमारे अंदर एक खुशी की लहर दौड़ जाती है. जब सर्दियों के बाद बहार में ग्रास जो है वो ग्रीन होने लगता है, एंड द फ्लावर्स ब्लूम, और जब यहाँ पे फूल खिलने लगते हैं. द स्पिरिचुअल एंड फिजिकल वननेस वी ऑल शेयर विद दिस कॉमन होमलैंड, जो रूहानी और जिस्मानी यकताई या एक होना, वी ऑल शेयर विद दिस कॉमन होमलैंड, जो हम तमाम लोग जो मुख्तलिफ इलाकों के रहने वाले, मुख्तलिफ ज़बानें बोलने वाले हैं, लेकिन हमारे बीच में एक होमलैंड, एक सरजमीन है जो कॉमन है. तो हम इस सरजमीन के साथ जो रूहानी और जिस्मानी बंधन जिसमें हम बंधे हुए हैं, एक्सप्लेन्स द डेप्थ ऑफ द पेन वी ऑल कैरीड इन आवर हार्ट्स, कि हम इस सरजमीन के साथ इतने गहरी तरह से जुड़े हुए हैं, हमारी जड़ें हम सब की इस सरजमीन में इतनी गहरी पेवस्त हैं कि इस सरजमीन पे जब कत्ल व गारत, खून और बदअमनी थी,
तो उसकी वजह से जो पेन हमें मिला, जो दर्द हम अपने सीनों में लेके फिरे, एज वी सॉ आवर कंट्री टियर इटसेल्फ अपार्ट, जब हमने देखा कि हमारा मुल्क खुद को काट रहा है, टियर अपार्ट फाड़ देना, चीर फाड़ना, टियर इटसेल्फ अपार्ट इन टेरिबल कॉन्फ्लिक्ट, जब हमने इस मुल्क को कॉन्फ्लिक्ट में, तसादुम में झोंक दिया, एंड वी सॉ इट्स बर्न्ड आउटलॉड एंड आइसोलेटेड, तो हमने देखा कि जब हमें कितनी तकलीफ हुई, जब हमारे मुल्क की बेइज्जती हुई, यानी हमने शुरू में मैंने आपको बताया था कि साउथ अफ्रीका पे फिर बहुत सारी पाबंदियां लगी जब उसने ऑफिशियली रेसिस्ट पॉलिसीज अपनाई, उसको इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस से दूर रखा गया, उसके लीडर्स को नहीं मदू किया गया, उसके क्रिकेट टीम पे पाबंदी लगी, उसकी जो दूसरी टीम्स थी उनको भी कहीं पे इनवाइट नहीं किया जाता था, आईसीसी ने उसके क्रिकेट टीम पे पाबंदी लगाई थी क्योंकि वो क्रिकेट टीम में भी रेसिज्म करते थे और सिर्फ वाइट्स को जगह देते, ब्लैक्स को नहीं जगह देते थे। आउटलॉड, तो पाबंदियाँ लगने, गैर कानूनी करार देना, एंड आइसोलेटेड कहते हैं तन्हा करना। पीपल अमूमन सिंगुलर यूज़ होता है, लोगों के लिए इस्तेमाल होता है, जब भी पीपल्स एस यूज़ होगा तो इसका मतलब कौम, ये लफ्ज़ लोगों के लिए नहीं बल्कि कौम के लिए इस्तेमाल हुआ है। तो जब दुनिया की मुख्तलिफ कौमों ने हमारे मुल्क को आइसोलेट कर दिया, तन्हा कर दिया, प्रिसाइसली बिकॉज इट हैज़ बिकम द यूनिवर्सल बेस ऑफ परनेशियस आइडियोलॉजी, उन्होंने ये क्यों किया, उन्होंने बिल्कुल ठीक इसी वजह से किया क्योंकि हमारा मुल्क गढ़ बन चुका था। किस चीज़ का गढ़? यूनिवर्सल बेस, पूरी दुनिया में एक गढ़ था। किस चीज़ का? परनेशियस आइडियोलॉजी, एक बहुत ही गंदी, बहुत ही ख़राब आइडियोलॉजी, एक नज़रिए का गढ़ बन चुका था, उसके लिए एक प्रैक्टिकल ग्राउंड बन चुका था और प्रैक्टिस भी किया जाता था। किस चीज़ को? रेसिज्म एंड रेशियल ऑपरेशन, कि एक नस्ल इंसानों की दूसरे से बेहतर है और एक हुकूमत करेगी और दूसरे पे मजालिम रहेगी, रेशियल ऑपरेशन। तो हमारा मुल्क इस आइडियोलॉजी का, किस आइडियोलॉजी का? रेसिज्म का गढ़ बन चुका था और पूरी दुनिया में हम ही वो मुल्क रह गए थे जहाँ पे कानूनी तौर पे नस्ल परस्ती प्रैक्टिस में थी, इस पे अमल किया जा रहा था। उसी वजह से पूरी दुनिया ने हमें तन्हा कर दिया, हमें एक दूसरे, हमें अपने आप से अलग कर दिया और हमें बिल्कुल साइड कर दिया। वी द पीपल ऑफ साउथ अफ्रीका, तो उस वजह से जो हमारे अंदर तकलीफ थी वो एक्सप्लेन कर सकते हैं कि इस ज़मीन के साथ हम जुड़े हुए थे, तो हमने अपने मुल्क की जब इंटरनेशनल सतह पे बेइज्जती कराई तो उससे हम साउथ अफ्रीकन्स को कितनी तकलीफ हुई। वी द पीपल ऑफ साउथ अफ्रीका फील फुलफिल्ड, हम जो साउथ अफ्रीका के लोग हैं आज हम मुकम्मल ख़ुद को महसूस करते हैं और हमें जीत का एहसास हो रहा है। दैट ह्यूमैनिटी हैज़ टेकन अस बैक इनटू इट्स बोजम, कि आज दोबारा इंसानियत ने हमें अपने गले से लगा लिया है। दैट वी हु वर आउटलॉज नॉट सो लॉन्ग एगो, कि आज से कुछ अर्सा पहले तक हम क्या थे? आउटलॉज थे। आउटलॉज कहते हैं कि मुजरिम होना, ना कानूनी तौर पर दुनिया हमें मुजरिम समझती थी। Have today been given the rare privilege to host the nations of the world on our soil. और आज दुनिया ने हमें ये इज्जत बख्शी है कि पूरी दुनिया के लीडर्स आज हमारी सरजमीन पे मौजूद हैं और उन्होंने हमें ये इज्जत बख्शी है, हमें ये मकाम दिया है कि वो हमारे इस तकरीब में शरीक हैं जिसमें हम इस रेसिज्म का, इस नस्ल परस्ती का खात्मा कर रहे हैं। So, now let's come to the question part. यहाँ तक जो exercise में questions हैं उनको एक नज़र देखते हैं। Who are the people Nelson Mandela is addressing and what is the occasion? First question, कौन वो लोग हैं जिनसे Nelson Mandela मुखातिब हैं और ये किस मौके पे वो ये बात कर रहे हैं? तो ये उनकी स्पीच है, यहाँ पे आप देख सकते हैं डेट May 10, 1994 को उन्होंने ये स्पीच दी और ये उनकी हल्फ बर्दारी की तकरीब, इनाग्रेशन। अमूमन हल्फ बर्दारी, जब किसी सदर का टर्म शुरू होता है, जब कोई बंदा प्रेसिडेंट बनता है और उस पहला दिन उसकी प्रेसिडेंसी का, उसको इनाग्रेशन कहलाता है। उस दिन वो अपने अहदे का हल्फ उठाता है और अपनी पॉलिसीज़ बयान करता है किसी तकरीर में, तो ये उस
का इनोग्रेशन स्पीच इसको माना जाता है। तो ये साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट नेल्सन मंडेला जो कि फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट है साउथ अफ्रीका की, उनकी इनोग्रेशन सेरेमनी है, उनके हलफबरदारी की तकरीब है। ऑथ टेकिंग सेरेमनी समझ लें या शुरुआत समझ लें उनके प्रेसिडेंसी का, वो दिन है। और वो अब उन किन से मुखातिब हैं, इसके लिए हम अगर दोबारा इस पे जाएं। ओके, किन से मुखातिब हैं? वो मुखातिब हैं जो उन्होंने शुरू में एड्रेस किया था लोगों को। किन लोगों को एड्रेस किया था? मैजेस्टीज, यानी उसमें मुल्कों के सबराहान, सदर, प्राइम मिनिस्टर्स भी शामिल हैं, और मुख्तलिफ मुल्कों के में शाही ख़ानदान होते हैं, जैसे इंग्लैंड में रॉयल फैमिली है, अच्छा और बहुत सारे कुछ मुल्क हैं, स्पेन है जिसमें रॉयल फैमिली अभी तक एग्जिस्ट करती है, जापान है जिसमें शायद जापान के ना आए हों, लेकिन बहुत सारे मुल्कों के रॉयल फैमिली के लोग भी शामिल थे, बहुत सारे मुमताज़ गेस्ट्स थे, उनके साथी थे, उनके दोस्त थे, और ऑर्डिनरी साउथ अफ्रीकन्स, साउथ अफ्रीका के आम लोग थे जिन्होंने उस स्ट्रगल में उनका साथ दिया। तो इन लोगों से नेल्सन मंडेला मुखातिब हैं। ओके, व्हाट फिगुरेटिव लैंग्वेज डज नेल्सन मंडेला यूज टू कम्युनिकेट हिज प्रोफाउंड फीलिंग्स ऑफ पेट्रियोटिज्म एंड सेंस ऑफ बिलोंगिंग टू हिज होमलैंड? फिगुरेटिव लैंग्वेज आप समझ लें कि शायराना जबान, जिसमें वो फिगर्स ऑफ स्पीच यूज़ करते हैं। फिगर्स ऑफ स्पीच हम पढ़ेंगे, पार्ट्स ऑफ स्पीच आप पढ़ चुके हैं। फिगर्स ऑफ स्पीच में सिमिलीज, मेटाफर्स, इस तरह के टेक्निक्स होते हैं जो शायर हजरत यूज़ करते हैं अपने अल्फाज को, अपने पैगाम को आगे तक बेहतर तरीके से कम्युनिकेट करने के लिए। तो इसमें अब तक जो हमने पढ़ा है उसमें उन्होंने साउथ अफ्रीकन्स के अपनी ज़मीन से जुड़ने को किस तरह से बयान किया था, उन्होंने बताया था। यहाँ पे अगर आप देखें इस पैराग्राफ में, आई हैव नो हेजिटेशन सेइंग दैट ईच वन ऑफ अस इज इंटीमेटली अटैच्ड टू द सॉइल, हमने से हर एक इस सरजमीन के साथ इतने करीब से जुड़ा हुआ है जिस तरह से इस सरजमीन पे क्या है, एज द फेमस जैकरेंडा ट्रीज, जिस तरह से जैकरेंडा और मिमोसा ट्रीज इस सरजमीन के साथ जुड़ी हुई हैं, इनकी पिक्चर्स हमने शेयर की थी। ये मिमोसा ट्री के फ्लावर्स हैं। तो जैकरेंडा और मिमोसा जिसकी जड़ें जिस तरह से इस सरजमीन में पेवस्त हैं, इसी तरह से हर साउथ अफ्रीकन की रूह भी इस सरजमीन के साथ, रूह और जिस्म भी इस सरजमीन के साथ जुड़े हुए हैं। तो ये एक मिसाल है, इसकी आगे मज़ीद वो देंगे जो जो हम पढ़ते जाएंगे, हम इसको एक्सप्लेन करते जाएंगे। सो डियर स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए खुदा हाफिज़ एंड टेक केयर।